पहला चक्र फुस्फुसी परिसंचरण फेफड़ों तक शरीर के अंगों से अशुद्ध रक्त CO2 युक्त महाशिराओं के माध्यम से डायलिन में जाता है। डायलिन सिकुड़ता है तो रक्त वाल्व के जरिए दाएं नीले में चला जाता है। दाएं नीले सिकुड़ने पर अशुद्ध रक्त को फुस्फुसी ध्वनि के जरिए फेफड़ों में भेजता है। फेफड़ों में रक्त CO2 बाहर निकल जाता है और ऑक्सीजन मिल जाता है, यो रक्त अशुद्ध हो जाता है। दूसरा चक्र देही परिसंचरण पूरे शरीर तक फेफड़ों से अशुद्ध O2 युक्त फुस्फुसी शिराओं के माध्यम से हृदय तक के बाएं अलिंद में आता है और बाएं अलिंद सिकुड़ जाता है तो शुद्ध रक्त को बाएं नीले में भेजता है। अंत में बाएं नीले बहुत जोर से सिकुड़ता है और महाधमनी एरोटा के माध्यम से शुद्ध रक्त को शरीर के एक एक कोशिका में पंप हो जाता है। अगला हृदय चक्र ध्वनियाँ। एक बार हृदय के सिकुड़ने और फैलने को मिलाकर एक धड़कन हार्ट बीट बनाती है। यो धड़कन में लगने वाले समय को हृदय चक्र कहते हैं। इसमें लगभग 0.8 सेकेंड का समय लगता है। सिस्टोल हृदय की मांसपेशियों का सिकुड़ना रक्त को बाहर धकेलने के लिए होता है। डायस्टोल हृदय की मांसपेशियों को फैलना और आराम करना कशकों में रक्त के भरने के लिए होता है। हृदय की ध्वनियाँ लब डब लब कब आता है? यो पहली और लंबी ध्वनि है जो अलिंद नीले के वाल्व को ट्राइकैप्सिड के बाइकैप्सिड के बंद होने पर उत्पन्न होता है। डब यो दूसरी छोटी ध्वनि है जो अर्धचंद्राकार वाल्वों के पल्मोनरी और एरोटिक के बंद होने से आती है।